मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। गाइस, मैं आज एक और आपके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन लेके आया हूं, जो कि सर्दी के मौसम के लिए बहुत अच्छी है, कफ़ के लिए बहुत अच्छी है। जिनको कफ़ की दिक्कत हो गई है सर्दियों में, जिन लोगों को कफ़ बार बन रहा है, बहुत सारी दिक्कतें कफ़ की वजह से हो रही है, सिर में दर्द हो रहा है और कफ़ इतना बढ़ गया है कि वो रात में सो भी नहीं पा रहा है। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक अच्छी मेडिसिन लेके आया हूँ, जिसका आप लोगों ने ज़्यादातर नाम सुना भी होगा और वो हर किसी पतंजलि के स्टोर पर आपको अवेलेबल मिल जाएगी, जिसका नाम है तुलसी घरवटी। मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके की होगी तुलसी घरवटी। ये आपको किसी भी मार्केट में मिल जाएगी, कहीं से भी आप परचेज़ कर सकते हैं तुलसी घरवटी। इसको अब मैं लेने का प्रयोग आपको बताता हूँ कि आपको किस तरीके से लेनी है। तुलसी घरवटी बेस्ट है कफ़ के लिए, जिनको कफ़ की दिक्कत है और हेडेक हो रहा है, सिर में दर्द हो रहा है कफ़ की वजह से, तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छी है। आपको क्या करना है कि इसकी एक गोली सुबह लेनी है, एक गोली शाम को लेनी है। आप चाहते हैं अगर आपको क्रॉनिक है तो आप दो गोली ले सकते हैं, 2 गोली तुलसी घरवटी की सुबह और 2 गोली शाम को। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत अच्छी दवा है ये कफ़ के लिए। जिन भाइयों को, माताओं को, जिनको भी ये दिक्कत है, बच्चों को भी ये दिक्कत है कफ़ की, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी इफेक्टिव मेडिसिन है ये, और इसका रिज़ल्ट आपको बहुत जल्दी आएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो यार चैनल को सपोर्ट कीजिए। चैनल को सपोर्ट ही नहीं कर रहे हैं आप लोग, इतने टाइम हो गए चैनल को। बस ये है कि नेगेटिव कमेंट कर सकते हैं लोग और पॉजिटिव कमेंट तो कोई नहीं करेगा, सिर्फ नेगेटिव कमेंट करेंगे। अगर अच्छी लगती है थोड़ी सी वीडियो तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।